दूर कहीं पहाड़ों में। इट्स ब्यूटीफुल। इट्स 9 o'clock मॉर्निंग। बैग्स सारा पैक हो चुका है। तो फाइनली गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं खंडाधर, उसके बाद sundargarh। चिरंजीव, व्हाट डू यू वांट टू से? आई एम एंजॉयिंग द ट्रिप ब्रो। ठीक है, ये हमारे साथ गणेश्वर है और आगे में देख रहे हैं ये है अमित कचड़ा। अमित, ये लोकेशन क्या है बोल रहा है? पड़ोस बोंगा प्लस। ये लोग ब्रेकफास्ट नहीं किए हैं तो तुम तो शादीशुदा हो ना, हम लोग नहीं है ना। तो कोई बात नहीं भाई, फिर से खा लिया जाएगा। यहाँ पर काफ़ी ट्रैफिक यहाँ पर हो गया है, हमें जाने में दिक्कत हो रही है। अभी हम प्लान कुछ चेंज किया, sundargarh तो अभी बंद है, यहाँ पर वेट कर रहे हैं। तो फाइनली खंडाधर हम लोग पहुँच ही गए। उसके बाद जो नज़ारा भाई